तो आपको हर चीज़ की फैसिलिटी यहाँ मिलेगी। आपको बर्तन वॉश करने के लिए मतलब सेपरेट अपनी तरफ से कुछ पानी वगैरह, पानी का कैंपर वगैरह लेके आने की ज़रूरत नहीं है। बट आपका फर्ज़ क्या बनता है कि अगर ये हमें यहाँ पे इस चीज़ के लिए परमिशन दे रहे हैं, तो हम भी इनको कोऑपरेट करके चलें। यहाँ पे मतलब सफाई का ध्यान रखें। अब देखो जितना भी हमने कुछ भी मटेरियल अगर यूज़ किया, हम सारा इसको साथ लेके जा रहे हैं, आगे जाके हम कहीं पे भी फेंक देंगे। तो अभी हमारा ये फर्ज बनता है, ये देखिए अपने सारा वो कर दिया, बर्तन वगैरह सारा वॉश करने के। यहाँ पे आपको कुछ भी मतलब अपनी साइड से कैंपर वगैरह लेके आने की, तो वहाँ पे गए, वो सिंक था वहाँ पे हमने बर्तन वगैरह वॉश कर लिया, सारा सामान पैकअप कर लिया। तो अब हम चलते हैं और आपको दोबारा से हम नई जगह पे, नई डेस्टिनेशन पे मिलेंगे। बने रहे। और आपको मैंने पहले भी बताया था, जो भी आप लोग कमेंट्स में बताओगे कि नेक्स्ट टाइम हम क्या चीज़ बनाएंगे, तो जितने भी कमेंट्स उस डिश के ज़्यादा आएंगे तो वही